the Indian Navy. The last four decades have witnessed Indian Coast Guard grow leaps and commissioning of various ships, aircrafts and stations. With close-in weapon system and heavy, medium and light machine guns, an effective combination of speed and agility, these crafts are one of the most versatile platforms of the sea. True to its motto, fearless. The advanced flight helicopter can be used for maritime surveillance, search and rescue, and to provide targeting data to weapon platforms. The captain of the aircraft is Commander Ashwin Sinha, and the co-pilot is Lieutenant Commander Balram. Put your hands together for the Guardian. Squadron, proudly known as Falcons, is today piloted by Lieutenant Commander Abhishek Rai, and the Air Operation Officer is Lieutenant Commander Pawan. Equipped with air early warning radar, they are the eyes in the sky for the naval ships, as they are the first ones to intercept a threat both on air and on surface. Ladies and gentlemen, here comes the Falcon. Island was entrusted to landing parties from INS Thrissur with covering fire from INS Thrissur and Mysore. The landing party members had been trained in Cochin from early November onwards without compromising of secrecy of the plan. Based on a signal by the Navy Chief, which said, "Capture me, a Portuguese frigate," at about 12 noon on 18 December, the three Indian frigates, Betwa, Beas and Kaveri, steamed into Marmagao Harbour and... Marine commandos on this boat are highly trained in tactical warfare and are capable of operating in all dimensions, be it land, water or air. These men of steel have proved their mettle in countless missions and have made the country and the Indian Navy proud, always standing true to their motto, the few, the fearless. The Marine Commandos, ladies and gentlemen, are the Special Operations Force unit of the Indian Navy and is responsible for conducting special operations. Their primary tasks include air assault, amphibious reconnaissance, amphibious warfare, close protection, close quarter combat, counter-terrorism, direct action. Ladies and gentlemen, here comes the Angel.
के लिए आप अपनी अपनी जगहों पर खड़े हो जाएं। All personnel in uniform are required to salute. Ladies and gentlemen, as the day comes to the end, on behalf of Rear Admiral Vikram Menon and Mrs. Aparajita Menon, we extend our heartfelt gratitude to the esteemed guests for gracing the occasion. We thank you all for honoring us by your presence for the Navy Day celebrations. We assure you that the men and the women in white stand firm and ready to safeguard our nation's interest. Ladies and gentlemen, you are now kindly requested. Mukhyamantri Maninya Dr. Pramod Sawant ji, Maninya Rajya Mantri for Transport, Panchayat Raj, Housing and Protocol, Shri Movin Gudino ji, Vidhayak Vasco, Shri Krishna Salkar ji, Vidhayak Benolim, Captain Vensi Vegas, Bhutpurva Nausena Adhyaksh, Admiral Arun Prakash, Admiral Suresh Mehta, Admiral Karambir Singh, Secretary of Water Resources, Council General of Portugal, serving and retired flag officers, Brigadier A.S. Soni, Commandant 2STC, DIG Arunabh Bose, Comdis 11, केंद्र व राज्य के गणमान्य व्यक्तियों, मीडिया के सदस्य और सभी विशिष्ट अतिथियों, 52वें नौसेना दिवस के इस शुभ अवसर पर मैं आपका नेवी हाउस में हार्दिक स्वागत करता हूं। नौसेना दिवस 4 दिसंबर को उस साहसिक आक्रमण की सफलता का स्मरण करने के लिए मनाया जाता है, जो कि नौसेना के युद्ध पोतों द्वारा सन 1971 में भारत पाकिस्तान के संघर्ष के दौरान ऑपरेशन ट्राइडेंट द्वारा कराची बंदरगाह पर किया गया था। यह ऑपरेशन हमारे देश एवं विशेषकर नौसेना के लिए प्रेरणा का स्रोत रहते हुए हमारी समुद्री सीमाओं की रक्षा के लिए हमें सदा प्रतिबद्ध रहने के लिए प्रेरित करती है। मुझे यह बताते हुए अत्यंत गर्व है कि इस ऑपरेशन के सबसे अहम हिस्सा मिसाइल बोट INS निपत के तत्कालीन गनरी और मिसाइल ऑफिसर लेफ्टिनेंट कमांडर शांतनु सेन, मेंशन इन डिस्पैचेस गैलेंट्री, आज हमारे बीच मौजूद है। इनके नेतृत्व में INS निपत द्वारा पहला मिसाइल अटैक कराची हार्बर पर किया गया था। इस शुभ दिन पर मैं आप सभी को आश्वस्त करता हूं कि विभिन्न पोतों, पनडुब्बियों एवं वायुयानों में
तैनात हमारे सभी नौसेना वर्दी धारक पूरी तरह 24 घंटों चौकन्ना है और देश की सुरक्षा के साथ हमारे नागरिकों की किसी भी विषम परिस्थितियों में रक्षा व सहायता के लिए सदैव तत्पर है। आपको बताना चाहूँगा कि आज़ादी के अमृत महोत्सव के दौरान भारतीय नौसेना के जहाजों ने 6 कॉन्टिनेंट्स में भारत का ध्वज फहराया। हमने कई देशों जैसे US, फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया आदि के साथ संयुक्त सैन्य अभ्यास मलबार, वरुणा आदि किए, जिसमें से काफ़ी गोवा समुद्री क्षेत्रों में किए गए थे। आज इस समय जब हम यहाँ बात कर रहे हैं, तब भारतीय नौसेना और अमरीकी नौसेना के द्वारा एक स्पेशल फोर्सेस का अभ्यास गोवा क्षेत्र में किया जा रहा है। यह इस बात का भी सीधा संकेत है कि गोवा दूसरे देशों की सेनाओं के लिए भी सबसे पसंदीदा स्थान है। भारतीय नौसेना के गोवा के साथ 19 दिसंबर 1961 से बड़े ही मजबूत संबंध रहे हैं। गोवा की मुक्ति के लिए चलाए गए ऑपरेशन विजय में नौसेना की भूमिका बेहद महत्वपूर्ण थी, जिसमें नौसेना ने अंजदी द्वीप को कब्जे में ले लिया था। इससे समुद्री मार्ग से आने वाले रास्ते को रोककर मार्मुगोवा हार्बर को सुरक्षित रखा जा सका, चाहे वो रेस्क्यू ऑपरेशंस हो चाहे ऑपरेशंस हो, हमारे समुद्री तटों पर स्वच्छ भारत अभियान हो या फिर अन्य गतिविधियां हो। मैं आभार करता हूं यहां के सुरक्षा बलों एवं गोवा सरकार के सभी विभागों का, जिन्होंने सदैव नौसेना के साथ सहयोग का परिचय दिया है। उदाहरण के तौर पर हाल ही में संपन्न हुई सी विजिल एक्सरसाइज के दौरान हमें गोवा राज्य के अधिकारियों का अतुलनीय सहयोग प्राप्त हुआ एवं विशेषतः गोवा पुलिस, फिशरीज डिपार्टमेंट, CISF और कोस्ट गार्ड ने विशेष जागरूकता दिखाई। मैं गोवा मेडिकल कॉलेज का निस्वार्थ सेवा भाव से हमारे नौसेना समुदाय का कठिन परिस्थितियों में मदद करने के लिए विशेष रूप से आभारी हूँ। 1964 में INS हंसा को सुलूर से डेगुलिम स्थानांतरित किया गया था। तब से लेकर आज तक INS हंसा नव विमानन का सबसे प्रमुख बेस रहा है, जिसमें लड़ाकू विमान, हेलीकॉप्टर्स एवं मैरीटाइम रिकॉनिसेंस की क्षमता वाले विमान है। हंसा के लड़ाकू विमानों को देश के पहले एयरक्राफ्ट कैरियर विक्रांत में एम्बार्क होने का अद्वितीय गौरव प्राप्त है। गोवा का हवाई क्षेत्र मिलिट्री एविएशन और सिविल एविएशन दोनों के लिए प्रयोग होता है और नौसेना द्वारा इसका रख रखाव किया जाता है। 1964 से एयरपोर्ट की अभूतपूर्व वृद्धि हुई है, जहां तब मात्र कुछ ही कमर्शियल फ्लाइट्स एक साल में ऑपरेट होते थे और आज प्रतिदिन लगभग 80 से ज़्यादा कमर्शियल फ्लाइट्स का ऑपरेशन हो रहा है। पिछले कुछ वर्षों में नौसेना ने मॉडर्नाइजेशन के द्वारा मैन पावर इंटेंसिव से टेक्नोलॉजी इंटेंसिव के रूप में आदर्श परिवर्तन को देखा है। केंद्र सरकार ने भी आत्मनिर्भरता की प्रेरणा को काफ़ी बढ़ावा दिया है और इसका प्रत्यक्ष उदाहरण 2 सितंबर 2022 को प्रथम स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर INS विक्रांत के कमीशन के रूप में देखा गया, जिसे कोचिन शिपयार्ड द्वारा बनाया गया है। आपको यह जानकर खुशी होगी कि गोवा नौसेना क्षेत्र को ही यह गौरवशाली अवसर प्राप्त हुआ है कि हम इस एयरक्राफ्ट कैरियर को लड़ाकू विमानों को के डेक लैंडिंग्स के लिए क्लियरेंस देंगे। भारतीय नौसेना एवं विशेषतः नेवल एविएशन ने स्वदेशीकरण की दिशा में काफ़ी प्रयास किए हैं, जिसमें गोवा के इंडस्ट्रीज का काफ़ी योगदान रह चुका है। मैं आगे बताना चाहूँगा कि हम शीघ्र ही एक अन्य स्वदेशी पोर्ट मार्मुगाव को इसी साल 18 दिसंबर को नौसेना में कमीशन होते हुए देखेंगे, जिसे मैजगन डॉक मुंबई में बनाया गया है और जो कि इस बात का भी प्रमाण है कि गोवा का नौसेना के साथ कितना गहरा लगाव है कि यहाँ का एक तालुका का नाम नौसेना के एक पोत को दिया जा रहा है। इस अवसर पर मैं गोवा शिपयार्ड के सहयोग को भी हाईलाइट करना चाहूँगा, जिसके द्वारा नौसेना को और भी मजबूत बनाया जा रहा है।
गोवा शिपयार्ड नौसेना का सबसे पुराना एवं भरोसेमंद पार्टनर में से एक है और इन्होंने अब तक 74 जहाजों का निर्माण किया है। आज गोवा शिपयार्ड पहली बार 2 फ्रिगेट क्लास जहाज भी बना रहे हैं। मुझे यकीन है कि आप सभी को अग्निवीर योजना के बारे में जानकारी होगी। यह योजना हमारे देश के युवाओं को भारतीय सशस्त्र सेनाओं में कार्य करने का अवसर प्रदान करती है। बहुत जल्द हम अग्निवीरों को हमारे युद्ध पोतों और अन्य क्षेत्रों में देख पाएंगे। गोवा से भी युवाओं ने काफ़ी उत्साह के साथ इस योजना को आवेदन किया। आपको यह जानकर प्रसन्नता होगी कि इस योजना के द्वारा पहली बार नौसैनिक के रूप में महिलाओं को सशस्त्र सेनाओं में कार्य करने का अवसर प्रदान किया जाएगा एवं नेवल एविएशन में इन्हें लगभग सभी क्षेत्रों में कार्य करने का मौका मिलेगा। अपनी ऑपरेशनल चुनौतियों के अलावा हमने सहृदयता से अन्य सामाजिक कार्यक्रमों को भी महत्व दिया है, जिसमें 20 से अधिक स्कूलों का विजिट करके वहाँ के बच्चों को देश सेवा के प्रति प्रेरित किया। इसके अलावा हमने 600 से अधिक स्थानीय बच्चों को हंसा और नेवल एविएशन के म्यूजियम में विजिट कराया है। देवियों और सज्जनों, मेरे लिए यह सम्मान की बात है कि इस शुभ अवसर पर आप सभी लोग यहाँ पधारे एवं हमारे साथ कुछ वक्त बिताया। मैं आशा करता हूँ कि आप सभी यहाँ पर गुजारे पलों की सुनहरी यादों को अपने साथ लेकर जरूर जाएंगे। मैं हमारे सभी सैन्य और असैन्य कर्मचारियों को और उनके परिवार को उस कठिन परिश्रम, त्याग व कर्तव्य निष्ठा को अक्नॉलेज करता हूँ, जिसके द्वारा ये सभी कार्य संभव हो सके। अंत में मैं गोवा नौसेना क्षेत्र की ओर से आपको उत्तम स्वास्थ्य, शांति, सुख समृद्धि की शुभकामनाओं के साथ आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, शौनव वरुण।